गाइस आप देख सकते हैं हमारे यहाँ फ्लैट पे सोसाइटी पे बहुत तेज भूकंप आया है। सब के सब नीचे आ चुके हैं, वो भी इंडिया जयपुर राजस्थान में। गाइस आप देख सकते हैं सबके सब नीचे आ गए। कार छोड़ के आ गए गाइस। गाइस सब तो इतनी स्पीड से आए। सबसे पहले तो हमें पता चला, पूरा बेड हिलने लग गया। गाइस आपको क्या ही बताए, पूरी सोसाइटी आ गई यहाँ पे, देख सकते हैं आप।